Good afternoon, everyone. I, Sukriti Arora, welcome you all to this session of the five-day orientation program being organized by DME Media School. Our aim here is to familiarize students with the subjects they will be studying this semester. Delhi Metropolitan Education, or DME, is an A-grade premier educational institute affiliated to Guru Gobind Singh Indraprastha University. The institute offers undergraduate courses of BBA, BBA LLB, BA LLB, and BJMC. Its branch, DME Media School, is one of the most promising media education centers in the country that focuses on the growth of its students as well as the faculty through academic and co-curricular activities. DME Media School in the past has organized various successful events like the four-day Cineast International Film Festival in collaboration with Deakin University, Melbourne in 2019, and its flagship international media conference, ICANN, which has been organized twice in the year 2018. The third edition of this program, ICANN 3, Issues of Community, Agenda and News, took place in June 2020 as a 10-day digital live international conference held over Zoom application while adapting to the changing circumstances. All these conferences were greatly successful. They saw researchers joining us from all over the world. The school also organizes B.G. Varghese lecture series, inviting eminent media personalities and experts to deliver special lectures on subjects of contemporary value every month. In the face of these arduous circumstances, DME has ensured that the teaching-learning process goes uninterrupted. Video lectures and in-depth notes were shared with the students promptly for the previous semester. We also organized webinars on various relevant issues during the pandemic. Recently, we concluded the Media Masters web series, wherein we familiarized aspirants with different fields of mass communication. We have also started a chat show series titled Face to Face, which focuses on candid interactions with the students. For the new session, we have adopted a pedagogy which is more in tune with the contemporary times. They will be provided with video lectures for every topic in every subject, followed by online tutorial sessions. Let us now look at the digital campus of DME. DME has embraced digital paradigm shift by adopting technology-based learning. Unlike other colleges, we adopted a two-step strategy. In step one, teachers would be preparing the videos, students would be watching them. In step two, the student would be coming to the tutorial, clarifying the doubts, making the presentations, and discuss with the teacher. At DME, we have invested in the best in the class academic ARP, which allows us to have a 360-degree robust communication amongst all the stakeholders, students, and faculty members. DME's virtual learning mechanism is no less than real-time classroom teaching, wherein the students are provided the pool of e-learning resources in the form of PPTs, video lectures, and online classes in a very student-friendly environment. There is no need of mental blocks. Online teaching is as effective and interesting as offline teaching. Let the students enjoy this new mode of education. In DME, we believe in quality education. We take care of our students. We want to see them happy. Mental and emotional health are one of the most challenging issues of present times. DME Mentoring Cell takes care of that. Not just this, we go beyond academic curriculum to instill the most important employability skills in our students. For today's orientation program, we are fortunate to have with us Ms. Divya Vasudev, a well-known radio jockey with over 10 years of experience. Ma'am has spearheaded several award-winning campaigns on radio, New York Radio Award, Indian Radio Forum Award, Golden Mics for Pad Yatra on menstruation, and Dil Dekhe Dekho on organ donation. She has also been mentioned in Lumka Book of World Records for being the only jockey to pledge organ donation on air. Ms. Vasudev is also a recipient of Dr. Radha Krishnan National Media Award for her contributions to the media and entertainment industry. She is a NET qualified lecturer and has been teaching radio and communication at various colleges.
She is also a TEDx speaker and used the platform to talk about how powerful radio is as a medium of mass communication. We are extremely honored to have you here, ma'am. We are also joined by Professor Amrish Saxena, Dean DME Media and Director of DME Studios and Productions. He is an accomplished media professional, researcher, author, anchor, and political analyst. He has worked at different media platforms ranging from theater, puppetry, print, radio, television, film, and digital before switching over to media academics and research. Professor Saxena has spent a long career in active journalism, having associations with groups like The Pioneer and Amrit Bazar Patrika during the 1980s. He has worked as a correspondent for the first ever TV Hindi news magazine Parakh on Doordarshan during the 1990s. Sir has also been anchoring the highly rated program of All India Radio FM Gold, Market Mantra, for close to two decades now. Professor Saxena has academic association with more than 20 universities, which includes 4 central, 5 state, and 9 private or deemed universities. He has 36 books to his credit as sole author, main author, chapter writer, and editor. He has presented more than 60 research papers in national and international seminars and conferences. Professor Saxena has extensive international exposure. He has visited China, Australia, USA, Dubai, Egypt, Spain, France, as part of his academic endeavors. He is also a member of International Association of Media and Communication Research, IAMCR. In 2019, Sir made a presentation on innovation in journalism education as the sole representative of Asia in World Journalism Education Conference in Paris. I invite Dr. Saxena to address the gathering and welcome our guest. Thank you, Sukriti. Thank you, Tina. So I welcome Divya Vasudev to this session. It was a long awaited thing. On many occasions, we had a chat and then it was decided that she will come and address. Though she was there when ICANN was organized and the inaugural function was in fact anchored by her. But then as a media personality, as an eminent RJ, she was supposed to address our students since long, but now the day has come. So yes. When she is here, obviously in the online mode nowadays, we are living in the online world. So when the things will normalize, obviously we will again call her to talk the students face to face. So I will not waste much time. So I will, in fact, wanting that Divya takes over as early as possible so that the students who have been waiting get an opportunity to listen to her. Sukriti. Thank you, sir. Before we move forward, Dr. Susmita Bala, head of DME Media School, is also here with us. And I request her to also welcome our guest and say a few words. Ma'am, over to you. Hello, RJ Divya Vasudevan. Welcome here in the online platform. Thank you, ma'am. Yes. मैं थोड़ा सा कुछ बोलना चाहूंगी. रेडियो इज अ मीडियम ऑफ मासेस, जैसा हम लोग सब जानते हैं. एंड 97.8% लोग रेडियो को सुनते हैं, जो मुझे मालूम है. और ना केवल शहरों के बल्कि गांवों के लोग भी इसको सुनते हैं. तो इट्स अ वेरी इमोशनल एंड इंटरेस्टिंग चैनल, मीडियम, जो हमें लोगों के नजदीक लाता है. और जब हम आर्ट की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि रेडियो से अच्छा बोलने का कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं है, क्योंकि वहाँ इमोशंस भी हैं, एक्सप्रेशन भी हैं, और वो क्योंकि दृश्य मीडियम नहीं है, ऑडियो मीडियम है, तो वहाँ हमें केवल वॉइस मॉड्यूलेशन से सारा सब कुछ एक्सप्लेन करना पड़ता है. तो इट्स डिफिकल्ट बट इजी टू लर्न. रेडियो से हम जितना सीख सकते हैं वो शायद न्यूज़पेपर और विजुअल मीडियम से नहीं सीख सकते. सो यहाँ हमें आवाज के माध्यम से ही सब कुछ बताना पड़ता है. तो इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट. बट नाउ दिव्या इज विद अस. तो दिव्या, अब इसके आगे आपको प्लेटफॉर्म देखना है कि आप एज ए आरजे किस तरह से स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करेंगे, और आरजे किस तरह से अपनी बातों को लोगों तक पहुंचाता है. एंड लास्ट मोमेंट, अगर आपके पास कोई इंफॉर्मेशन है तो उसको आप
कैसे अपनी ऑडियंस तक पहुंचाते हैं, क्योंकि वैसे हम जब आरजे की बात करते हैं तो एफएम रेडियो वगैरह में ये कहीं भी नहीं है कि आपको न्यूज वगैरह शेयर करनी है, बट एज ए इंफॉर्मेशन तो हम उन तक अपनी ऑडियंस तक कुछ भी पहुंचा सकते हैं विद एंटरटेनमेंट फॉर्म. सो नाउ सुकृति. थैंक यू मैम. Before we begin, I request all the participants to keep their microphones and cameras off. And if you have any questions during the session, please post them in the chat box and I will take it up from there for Ms. Divya to answer. And now, without further ado, over to you, Divya ma'am. We can begin with the session. Fantastic. This was wow. Thank you, DME. It is something that I waited for quite a long time. And isse pehle ki main aage badhun, एक बहुत बड़ा थैंक यू अमरीश सर को, बाला मैम को, क्योंकि मुझे ये कहते हुए बहुत अच्छा लगेगा दैट वेयर आई एम टुडे इज सोली होली बिकॉज ऑफ टू पीपल और टू सपोर्ट, वन पेरेंट्स एंड सेकेंडली आर टीचर्स. एंड आई बीन फॉर्चुनेट इनफ कि मुझे दोनों ने पढ़ाया है जब मैं आईपी कॉलेज में थी. एंड आई हैव ऑलवेज सेड दिस एंड आई थिंक इन माय टेडएक्स टॉक्स आल्सो, और आज भी जब मतलब व्हेन आई एड्रेस स्टूडेंट्स आई ऑलवेज टेल देम, ये दो लोग आपको हमेशा सही राह पे डालेंगे. बस प्रॉब्लम क्या होती है ना, जब हम कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं तो हमारे आसपास जो भी कुछ बोल रहा होता है, वेदर इट्स अ टीचर्स और अ पेरेंट्स, हमें वो वेस्ट लगते हैं बिकॉज सडनली हमें ये लगता है दैट वी नो इट ऑल. सो व्हेन आई टेल यू एवरीथिंग टुडे, आई ऑल्सो नो एट द बैक ऑफ माई माइंड क्या बोलोगे, अरे यार कौन नहीं जानता ये बातें. बट फिर मैं ये भी बोलती हूँ, लिसन, 5 साल के बाद आपको ये लेक्चर याद आएगा एंड यू विल स्टिल फाइंड मी ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक एंड से यस दिव्या मैम, यू डिड मेक सेंस. The fact is that whatever my teachers taught me in IP college in Jamia, where I did my master's from, wo cheeze mujhe aaj, honestly today when the time is probably the most difficult, wo sari cheeze mujhe practically sahi nazar aati hain. Main un cheezon ko aaj behtar samajh pa rahi hu, maybe main 10 saal pehle wo nahi samajhti thi jo main aaj samajhti hu. Kaise, we'll talk about it further, but yes, thank you Bala ma'am, thank you Risa, thank you for having me here. And guys, seriously bolu, ye radio hai तो मैं नहीं चाहूंगी कि मैं अकेले बोलती रहूं, क्योंकि हमें कम बोलने की आदत होती है ना, हम दो गानों के बीच में आके बोलते हैं फिर हम गायब हो जाते हैं. बट टेकिंग दिस सेशन राइट आफ्टर, आई एम सॉरी फॉर अ बैड थ्रोट टुडे, ब्लेम राखी एंड हिमाचली फूड, मैंने बहुत घी खाया है सैटरडे संडे को तो गला बैठा हुआ है. बट पोस्ट पैंडेमिक या कोरोना के बाद आज जब मैं, दिस इज माई फर्स्ट सेशन विद एनी कॉलेज एंड आई कीप मीटिंग अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को एक रियलिटी चेक मिलते रहना चाहिए ऑफ व्हाट्स हैपनिंग इन द मार्केट. सो राइट नाउ आई थिंक इट इज द टफेस्ट टाइम दैट वी ऑल सीन. मैं वो वाली बंदी जो मैं हमेशा बोलती हूँ जिंदगी ठीक है, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, बट यू कैन नॉट शट योर आइज टू द फैक्ट दैट इट इज अ डिफिकल्ट वर्ल्ड एंड इफ यू लूज द रेस राइट नाउ यू लूज द रेस. और मैं डरा नहीं रही, बट ये फैक्ट है. सो नाउ व्हाट हैपेंस इज रेडियो, मैं हमेशा ना इसको इस एग्जाम्पल के तौर पे बोलती हूँ. जिंदगी में हमारे कुछ फ्रेंड्स होते हैं, वी गॉट सम फ्रेंड्स राइट, दे वुड बी अ फ्रेंड जो आपको रोज कॉलेज में मिलेगा, दे वुड बी फ्रेंड्स जो आपको हमेशा ऑफिस में मिलेंगे. इट्स लाइक टीवी, वो रूटीन है, वो मिलेंगे ही मिलेंगे आपको. फिर आपके कुछ वो वाले फ्रेंड्स होंगे जो आप जिनको कभी कभी मिलने जाओगे, यू विल मीट देम एट वन ऑफ द ब्रांड्स, वन ऑफ द टॉप कॉफी शॉप्स, यू विल स्पेंड सम मनी एंड यू विल स्पेंड सम गुड टाइम. दैट डज नॉट हैपन एवरी डे, बट यू स्पेंड मनी. वो है आपके OTT प्लेटफॉर्म्स, आप अपॉइंटमेंट लेते हो, आप वहां जाते हो, आप इंजॉय करते हो, आप उसके बारे में इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फ्लॉन्ट करते हो. फिर आते हैं तीसरे दोस्त जो आपको चाय की टपरी पे मिलेंगे, व्हिचएवर वे, अब आप वहां क्या करते हो, चाय पीते हो या क्या करते हो, दैट्स योर कॉल. बट माय पॉइंट इज वी हैव दीस चाय टपरी फ्रेंड्स, नानी के घर की सीढ़ियों के नीचे वाले फ्रेंड्स, जिनके साथ आप कहीं भी बैठ जाओगे ना और आपको बहुत सारी गॉसिप करनी है, बहुत सारी बातें करनी है, यू हैव टू कैच अप, यू हैव टू गेट नॉस्टैल्जिक, यू हैव टू टॉक अबाउट योर चाइल्डहुड, यू हैव टू टॉक अबाउट व्हाट्स नॉट हैपनिंग विद योर पेरेंट्स, You have to talk about, oh my God, pandemic, मुझे तो बहुत स्ट्रेस हो रहा है. ये वो फ्रेंड्स हैं और वो रेडियो है जो जिंदगी में बस है, वो कहीं भी पड़ा है बट वो है. Not to say that it is the cheapest medium, but the fact is that it is the most easily accessible medium. बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे पास जो अभी इंटर्नशिप के लिए आते हैं, आई हैव मेट स्टूडेंट्स जो आते हैं पूछते हैं मैम आरजे कैसे बने. तो पहले मैं आपको एक फैक्ट चेक देती हूँ, किसी भी एक रेडियो स्टेशन में 4 या 5 रेडियो जॉक्स होते हैं. आई ऑल्सो बिलीव देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु थिंक दैट रेडियो क्या है, आरजेस आर स्टिल पेड मच बेटर देन एनी अदर प्रोफेशन. नॉट टू से आई एम अर्निंग अ लॉट ऑफ मनी, बट व्हाट डू आई मीन टू से इज दैट व्हेन यू वर्क रियली हार्ड यू डू गेट योर ड्यू,
तो ये चीज जो कहता है कि रेडियो सस्ता मीडियम है, रेडियो बिल्कुल सस्ता मीडियम नहीं है. रेडियो बहुत आसानी से मिल जाने वाला मीडियम है. आई कैन रीच टू अ लॉट ऑफ पीपल, बट द पॉइंट इज हाउ मेनी आरजेस डू वी हैव इन दिल्ली. हम 5 या 6 स्टेशन मिला के भी 50 आरजेस नहीं है, विच मीन्स इट्स अ टफ जॉब, विच मीन्स इट नीड्स अ लॉट ऑफ कैलिबर. जुगाड़ यहाँ लग नहीं सकता, क्योंकि जुगाड़ लगा के आप बोल नहीं सकते, जुगाड़ लगा के आप शार्प सोच नहीं सकते. और ये सारी चीजें आप कहाँ सीख सकते हो, जहां आप अभी हो. You know, I always tell students when I meet them, whether you're first year, second year, third year, or masters. ये आपके सारे टीचर्स बोलते होंगे और आप हर किसी को सुन के बोलते हो यार यार वही चीज, but I'll still tell and I'll still repeat. Read a lot. The only difference I see at work between any two individuals is how they look at things. और आपका नजरिया पढ़ने से और लोगों से मिलने से बनता है. मुझे ना कुछ लोग मिल दिखते हैं जो मेरे को लगता है किसी से बात ही नहीं करते, ये लोग कुछ पढ़ते हैं तो मुझे बड़ा अजीब लगता है. मैं भी बहुत पेपर नहीं पढ़ती, अब तो कोरोना के टाइम से मेरे घर पे पेपर ही नहीं आ रहा, पता नहीं कब आएगा. बट माय पॉइंट इज आई रीड अ लॉट. मेरी रीडिंग इसलिए अब ज्यादा हो रही है बिकॉज मुझे लगता है कि इफ आई हैव टू टॉक अबाउट कोरोना एवरी डे, 6 दिन के शो में हर रोज 3 घंटे, आई कांट रिपीट कॉन्टेंट. सो डू यू रियलाइज द चैलेंज ऑफ अ रेडियो जॉक इज कमिंग एवरी डे, टॉकिंग एवरी डे टू द सेम जनता, टॉकिंग अबाउट द सेम इश्यूज बट डिफरेंटली. एंड द चैलेंज इज रेडियो में, मुझे स्कूल कॉलेज में मैंने कभी पढ़ा था कि रेडियो में हमेशा एक टेक अवे होम फैक्टर होना चाहिए, यानी कि देयर हैज टू बी समथिंग दैट आई गिव माय लिसनर्स उन 3 घंटे में, चाहे वो एक गाना हो, चाहे वो मेरी कोई बात हो, चाहे कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन हो जो वो बोल सके कि यार दिव्या के शो में ना सुना था, पता नहीं सही है गलत है, लेट्स चेक समथिंग दैट दे टेक होम. कभी वो अगली भी हो सकता है, कभी वो अच्छा भी हो सकता है. व्हेन आई स्टार्ट टॉकिंग अबाउट रेडियो आई गेट रियली इमोशनल बिकॉज रेडियो इज समथिंग दैट आई हैव ऑलवेज ड्रीम्ड ऑफ. अब आती है सबसे बड़ा सवाल जो आप में बहुत लोगों के मन में होगा, एंड द क्वेश्चन कि क्या आप रेडियो सुनते हो. मैं इसलिए भी नहीं पूछ रही बिकॉज आई नो दैट बहुत सारे यूथ को एक बहुत मैसिव डिस्कनेक्ट हुआ है. बट नाउ आई गिव यू अ रियलिटी चेक. दिस पैंडेमिक लास्ट 4 मंथ्स, इट इज अ रिसर्च बाय द इंडियन गवर्नमेंट व्हिच सेज रेडियो लिसनरशिप हैज हिट एन ऑल टाइम हाई. रेडियो लिसनरशिप बहुत ज्यादा बढ़ गई, जिसका रीजन है कि लोग घर के अंदर बंद हो गए. मुझे पता है आपकी भी सैचुरेशन इतनी होगी, कितना नेटफ्लिक्स देखोगे यार. मतलब देयर बीन डेज व्हेन आई वाज लाइक मेरे को चैनल चेंज कर करके समझ नहीं आ रहा मैं और क्या देखूं. वी आल्सो वर्क फ्रॉम होम. नाउ इमेजिन आई एम श्योर वी विल अटेंड दैट बिट आल्सो. हाउ डिड वी वर्क फ्रॉम होम. हम एक लाइव शो हर रोज अपने घर से कर रहे थे, कॉल्स भी रियल ले रहे थे. एंड पैंडेमिक के टाइम पे एज अ पर्सन आई हैव चेंज्ड, एज अ प्रोफेशनल आई हैव चेंज्ड. एंड आई थिंक इफ ऑल ऑफ अस हैवंट चेंज्ड इवन 1% ना इन दिस पैंडेमिक, देन वी आर स्टबर्न. अगर हमने कुछ नया नहीं सीखा then we are plain lazy. फिर चाहे वो खाना बनाने क्यों ना हो, अगर आपने कुछ नया नहीं सीखा, अगर अपने अंदर चेंज नहीं आया तो कुछ कमी है. बट अगर आप एक्चुअली में ये 3-4 महीने मस्त सोए भी हो तो भी ठीक है, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि we deserve that rest also. So I have slept well, I have rested well, and I have probably worked the hardest in these 3-4 months in my entire career. Reason being, हमें कुछ नहीं पता था हम क्या बात करें. Reason being, हमें ये नहीं पता था कि हम कैसे हेल्प करें. इनिशियल 2-3 हफ्ते हम भी हिल गए. सो लेट्स गो टू द बेसिक क्वेश्चन, व्हाट इज रेडियो. और मैं वैसे कॉलेजेस में जब सेशन लेती हूँ तो फुल पीपीटी के साथ लेती हूँ, बट मैं आपको आज स्ट्रेट चीजें बताऊंगी जो हम काम करते हैं. इज डिजिटल अ थ्रेट टू रेडियो? इट नेवर कैन बी. आप और मैं बादशाह की गर्मी पे आज डांस कर रहे हैं, ठीक है. गाँव गाँव में भी यूट्यूब पहुंच गया है, वो भी गर्मी देख रहे हैं, विच इज फाइन, वी ऑल एंजॉइंग इट. The fact of the matter is, आज भी लोग information के लिए गाड़ी चलाते हुए, आते हुए या जाते हुए, जब सारी चीजों से उब जाते हैं ना, वो change के लिए 1 second के लिए radio लगा लेते हैं. मैंने जिंदगी में पहली बार क्या किया है, मैंने पिछले 4 महीने में deliberately I have attached myself to a community radio which is beyond my work, क्योंकि मैं देखना चाहती थी ग्रास रूट पे काम क्या हो रहा है. Of course freelancing, we're all allowed to do it, and there are certain things you don't do for money, and I've always said this, like teaching, like these community radios. I do it because I really think I owe it back to the society. और ये सारी चीजें आज मैं इसलिए सोच पा रही हूँ क्योंकि मैंने मास्कॉम पढ़ा है. अगर मैंने मास्कॉम नहीं पढ़ा होता तो मैं डिजिटल रेडियो, रेडियो से कम्युनिटी रेडियो, ये चीजें मूव नहीं कर पा रही होती. यू नो आई विल टेल यू द फर्स्ट क्वेश्चन जो मास्कॉम के सेकेंड ईयर के बच्चों के दिमाग में होता है और थर्ड ईयर तक भी आएगा, वो होगा हम ये क्यों पढ़ रहे हैं. आई एम 101% श्योर इफ आई विल हैव एन ओपिनियन पोल विदाउट योर टीचर्स हियर एंड आई विल आस्क यू, Do you ask yourself this question, यार ये हम क्यों पढ़ रहे हैं मास्कॉम? Yes, would be there.
massive chunk would be a yes. मैंने मास्टर्स में आके जामिया में आके फिर ये पूछा था, मैं ये क्या कर रही हूँ, ये तो मैं आईपी कॉलेज में पढ़ाई थी, मैं फिर से कम्युनिकेशन रिसर्च क्यों पढ़ रही हूँ. पांच साल पढ़ाई के बाद when I actually cracked my net, मुझे तब भी समझ नहीं आया था because I cracked it way too young. आज when you start putting these things practically in your life, you realize you're way, way, way better than your colleagues. Why? You understand things better. तो इसमें आपकी गलती नहीं है. सात आठ साल के बाद हम रियलाइज करते हैं हर चीज विजिबली चलती है, which is fine. It's almost like you date a girl today or a boy today. हमारा ब्रेकअप होता है, हम बहुत रोते हैं, हम बोलते हैं यार जिंदगी बर्बाद कर दी, ये हो गया वो हो गया. पांच साल के बाद five, six years later when we get into, we move on in life, we meet somebody else, our life gets better, probably five, six months later now, you move on in life, what happens? We stop cursing that person, right? हम ये बोलते हैं यार पता है जो भी है मैंने एक चीज सीखी थी उस टाइम पे, कुछ तो सीखी थी ना. So this whole vis-a-vis happens when life moves on. तो आज आपको जो भी स्टेट में आप हो, the fact is you hate online classes but you have to bear with it, you're learning fantastic media, TV journalism, we've all seen how it is happening right now. There are days when I don't even watch TV only because mujhe wo negativity nahi chahiye. So maine last 3-4 months mein, because I am from radio, because I believe that the power of voice, power of words is magical. Radio pe anonymity, aap मुझे बिना देखे अपना नाम बिना बताए रोज मेरे से बात कर सकते हो. मैंने ये चीज पढ़ी थी, मैंने ये चीज पढ़ी थी कि रेडियो इमोशनल है, मैंने ये चीज पढ़ी थी कि रेडियो फ्रेंड है. मैंने 10 साल में वो कभी एक्सपीरियंस नहीं किया है एज अ होस्ट जो मैंने 3 महीनों में किया है, जब मुझे जेन्युइनली एनोनिमस कॉल्स आए हैं, जब मुझे जेन्युइनली लोगों ने फोन करके, एंड आई विल टेल यू व्हाट, दीस कॉल्स आर नॉट लाइक वी से यार लूजर फोन करते हैं, नो, आई हैव रिकॉर्डेड दीस कॉल्स एंड आई हैव केप्ट विद me forever because ye meri wo calls hain jo mujhe pump karti hain, that the people who have this trust in us, matlab main ye bolti hu ki agar mere liye wo listener bahut acha hai jo mere liye Baghpat se Balushahi lata hai na specially, to mere liye wo listeners zyada acche hain jo mujhe nahi pata ghar mein kis kone mein chupke mujhe phone karte hain ki mujhe aapse 5 minute baat karne hain, I'm like haan ji bolo, and they have spoken about their mental health, they've spoken about domestic abuse, they've spoken about, this guy called up on the show and he's like aapka maa behan ka show hai तो बंदे बात करते हैं. मैंने कहा मेरे शो पे सिर्फ बंदे ही फोन करते हैं. तो एंड दिस गाय सेज, गाय यू बीन टॉकिंग टू एवरीथिंग, यू टॉकिंग अबाउट एवरीथिंग, बट आपने कभी ये नहीं पूछा कि एक बंदा अगर इस वक्त पैंडेमिक के टाइम पे घर पे अकेला फंस गया है, फैमिली दूर है, वो क्या करे. आई रियलाइज्ड आई डिडंट थिंक अबाउट इट. सो व्हाट आई मीन टू से इज रेडियो इज अ वेरी गिव एंड टेक थिंग. सो लेट मी मेक इट वेरी सिंपल. ओके, द रेडियो का आर, एंड दिस आई थिंक विल हेल्प ऑल ऑफ अस, 10 साल पहले, 5 साल पहले, 2 साल पहले, आज सब टाइम पे रेडियो का आर वुड ऑलवेज बी रिसर्च. रिसर्च का मतलब किताबें किताबें पढ़ना नहीं है, रिसर्च का मतलब टीवी देखना भी है, रिसर्च का मतलब डिस्कसिंग विद योर फ्रेंड्स वेदर यू लाइक सेक्रेट गेम्स, एंड आई लाइक सेक्रेट गेम्स इसलिए इज ऑल्सो रिसर्च. रिसर्च का मतलब है मेट्रो में ट्रैवल करना हर रोज गाड़ी में. मैं इस वक्त पिछले 2 महीने से आई स्टार्टेड वर्किंग फ्रॉम 11th में बैक एट वर्क. मैं नहीं तो मेट्रो से जा रही थी जब शाहीन बाग वाला एपिसोड हुआ था, बिकॉज आई क्रॉस दैट साइड एंड आई लव्ड, दिस वॉज प्रॉब्ली द फर्स्ट टाइम व्हेन आई ट्रैवल्ड इन मेट्रो at a stretch for some 4-5 months. नहीं तो मैं हफ्ते में एक दो दिन मेट्रो, एक दो दिन लिफ्ट करती हूँ, क्योंकि मुझे ना ऐसा लगता है कि 2 दिन ड्राइव के बाद मैं थक जाती हूँ, मुझे बोरिंग लगता है ड्राइव करना. लास्ट 2 मंथ्स आई बीन ड्राइविंग एवरी डे. सो व्हाट इज माय रिसर्च, आई कीप चेंजिंग द रूट्स टू माय ऑफिस, आई कीप चेकिंग कहाँ पे लोग मास्क कम पहने हैं, आई कीप चेकिंग कॉप्स जहाँ पर बैरिकेडिंग करे हुए हैं वहाँ पे आधे चेकिंग इफ आई एम वेयरिंग अ मास्क ऑर नॉट. व्हाट हैपेंस व्हेन आई गो ऑन द शो, आई हैव माय रिसर्च सॉर्टेड, आई डोंट नीड टू गूगल एंड फाइंड कॉन्टेंट एनीमोर. And this is something that I've inculcated over years. आप अभी क्लास में आओगे ना, मैं आपको बताती हूँ 2 तरह के लोग होते हैं, और ये सारी कहानी जो है रेडियो की ये एक स्टोरी टेलिंग आर्ट है. आपकी क्लास में 2 तरह के लोग होंगे. एक बंदा वो होगा जो क्लास में आएगा कंधे झुके हुए हैं, आके चुपचाप बैठ जाएगा, टीचर पूछेगा लेट क्यों आए, वो बोलेगा कुछ नहीं मैम, बाहर कुछ लोग लड़ रहे थे, ट्रैफिक लग गया था, एंड ही विल सिट क्वाइटली. राइट, देयर वाज फुल एक्शन हैपनिंग एट द गेट. देयर वुड बी अनदर पर्सन जो फुल एनर्जी में था, मैम आई एम सो सॉरी, एंड एवरीबॉडी वुड बी लाइक पता नहीं इसको क्या हुआ, इसको क्या हुआ, एंड देन यू नो एवरीबॉडी क्या हुआ, एंड ही विल बी लाइक नथिंग मैम, आई मिस द बस, सेकंड बस, एंड आई एम हियर. कुछ नहीं हुआ इसकी लाइफ में कुछ नहीं हुआ, बट ही कुड मेक दैट स्टोरी. एवरीथिंग इन वॉट एवर मीडिया यू टेक, इफ यू ज्वाइन द सेल्स, इफ यू ज्वाइन द मार्केटिंग, इफ यू ज्वाइन रेडियो, इफ यू ज्वाइन डिजिटल, इज ऑल अबाउट स्टोरी टेलिंग.
कहानी कैसे सुनाती हूँ? ग्रुप में हमेशा चार दोस्त होते हैं ना, एक दोस्त ये होगा जिसकी कहानी सबसे अच्छी है और सुनाना सबसे गंदा है उसकी कहानी। वो बेचारा मन में बोलता है, जब वो बाद में कहता है, आप कहते हो वाह तूने फेसबुक पे क्या लिखा था, उसने बोली भी वही बात थी बट आपने सुनी नहीं। एक बंदा होगा जो फेसबुक पर मतलब ही विल जस्ट राइट स्टूपिड थिंग्स बट ही विल बी लाइक वाओ, उसका नरेशन बहुत अच्छा होगा। स्टोरी टेलिंग इज द सोल ऑफ रेडियो। कहानी बनानी नहीं है, कहानी बयां करनी है। लाइक बाला मैम सेड, सारी चीजें इमेजिनेशन है, इट्स अ थिएटर ऑफ माइंड। व्हेन आई रीच वर्क एंड आई टेल, पता है आज मक्खन था D&D मक्खन, मतलब नोएडा से ओखला फेस 3 21 मिनट्स, आई हैव नेवर फेल्ट इट। प्लस सामने मुझे शिव जी के दर्शन हो गए। आरजे दिव्या मेरे पेज पे जाके देखो कैसे मैं बादल की फोटो डाल देती हूँ, लोग पहुंच जाते हैं देखने के लिए। हाउ डज इट वर्क? इट वर्क एज अ सिनर्जी। हमें अब एज रेडियो जॉक्स डिजिटल टारगेट्स होते हैं। यू कैन नॉट एवर से दैट डिजिटल कैन बीट रेडियो। द फैक्ट इज दैट नाउ वी आर मूविंग इन टुगेदर। आई लव रेडियो। मुझे रेडियो से इसलिए प्यार था क्योंकि मुझे कुछ आवाजों से बहुत प्यार था। और आज से 7-8 साल पहले इतना ज्यादा सोशल मीडिया क्रेज नहीं था, यू नो द होल आइडिया ऑफ एनोनिमस, वो आवाज कौन सी होगी, वो कैसा दिखता होगा, वो सारी चीजें बहुत सही थी। टुडे द थिंग इज दैट व्हाटएवर थिंग्स वी डू ऑन रेडियो वी डूइंग इट ऑन डिजिटल। रेडियो सिटी इंडिया डिजिटल पेज पे वो चीज पहले जाती है, फिर मेरे शो पे आती है। क्लाइंट्स व्हेन दे स्पेंड मनी ऑन रेडियो व्हिच इज आवर ब्रेड एंड बटर, दे फर्स्ट कम दे पिच इन अ वीडियो, दे पिच इन द रेडियो। सो बेसिकली अ क्लब चलता है, वी पिच बोथ द थिंग्स टुगेदर। But the bottom line is, there are two things that will always stay, irrespective of what stays and what doesn't: creativity and challenges. अगर आप creative हो, तो आप बिल्कुल basic चीज जैसे कि पनीर, या दूध, या दिल, या traffic, इसको हर रोज अलग तरह से present कर सकोगे. You know, I really wish I could hear, guys. मेरी एक बड़ी favorite exercise है जो मैं हमेशा class में करती हूँ, जो आपको बता देगी कि radio क्यों मुश्किल है. I ask a lot of students every time when I go that whoever you're sitting next with, उस इंसान को ना आप दो lines में explain करो, दो lines सिर्फ उस friend जो भी आपके साथ में बैठा है उसके बारे में, उससे कुछ सवाल करने के बाद, but दो lines ऐसी हो जो मैं भूलू ना यहाँ से निकलने के बाद। This was an exercise that my radio teachers did back in Jamia and I've never forgotten. It was my first day session. It still stayed with me and I always make sure that I repeat this exercise wherever I go because it does make an impact. Why? आप अपने best friend के बारे में ना essay लिख सकते हो। अगर मैं आपको आपके बारे में बोलूंगी ना, एक्सप्लेन आप कौन हो एक लाइन में, आप नहीं बोल पाओगे। यू कैन टेल मी यू नो लाइक इवन इफ आई हैव टू एक्सप्लेन माई सेल्फ कि मैं कौन हूं, तो मुझे सोचना पड़ेगा। रेडियो का सबसे बड़ा चैलेंज है अपनी बात को कम शब्दों में कहना, प्रिसाइसली कंसाइसली कम शब्दों में, ब्रेविटी ऑफ वर्ड्स। मैं ये सारे वर्ड से इसलिए दूर हूं क्योंकि आप चैप्टर्स में पढ़ते हो, फिर आप बोलोगे मैम बिल्कुल चैप्टर वाली लैंग्वेज बोल रही है। बट द फैक्ट इज मुझे तीन गाने चलाना, मुझे तीन गानों के बीच में सडनली हनी सिंह और बादशाह के बीच में पॉपअप होना होता है, फिर मुझे वहां पर अपनी बात कहनी होती है। रेडियो इज नॉट अ डम मीडियम एनीमोर। डोंट इवन थिंक दैट वी कम बैक एंड वी से ओ हनी सिंह का गाना था और बादशाह का गाना है। रेडियो इज अ मीडियम जिसको मोदी जी ने ट्वीट किया था हाल फिलहाल में, क्योंकि फीवर ने प्लास्टिक बैन के ऊपर एक बहुत बड़ा कैंपेन किया था। आई डिड अ ऑर्गन डोनेशन कैंपेन दैट आई एम वेरी प्राउड ऑफ। इट वॉज माई फर्स्ट रेडियो अवार्ड लाइक सम 5 years अगो। मैंने वैलेंटाइंस डे पे किया, प्लेजिंग टू बी अ हार्ट डोनर। It won the Oscar of Radio, the New York Award. And I'm very proud of it because I never thought that I would get an award because I never saw an award on the radio. But I thought that we give Valentine's Day on Valentine's Day. We're throwing Delhi from childhood. Yeah, yeah. So now we're doing something. We built an exercise. What did we do? Simple message of heart donation. Pledge to be a heart donor. Club it on a day like Valentine's Day. And do what? Bring in some stories of real people. Now you think about this. When somebody tells me radio कितना आसान है, मेरे को खुद मेरे relatives ने पूछे तुम करते क्या हो 3 घंटे के बाद, हम ये करते हैं। The challenge to be on a private FM today is, you play the most upbeat songs, you play the coolest songs, you play Heerie from Race, you play whatever songs are coming, अभी उसका आया अकूल का, suddenly I come, I have to talk about something that makes sense. How does that happen? Can you fake it? No. Can you write script? No. मतलब मैं अभी लिखना शुरू करूंगी, आपको दिख नहीं रहा होगा, पर कितने कितने पेजेस भर दूंगी इस वीक में। वी नेवर स्क्रिप्ट आवर स्टफ बट वी प्रिपेयर अ शो। मैं ऐसा शो प्रिपेयर रोज करके जाती हूँ कि मुझे पता है आज की कोई भी चीज कल रिपीट ना हो। सो कमिंग बैक टू आर ऑफ द रेडियो इज रिसर्च। आप जिंदगी में कुछ भी करना चाहते हो ना, आप ऑथर बनना भी चाहोगे, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी।
आपको ब्लॉगर बनना है जो बहुत सारे लोगों के, बाय द वे आई ब्लॉग विद माय सिस्टर एज वेल, दैट्स समथिंग दैट वी स्टार्टेड 2 इयर्स अगो. शी इज एन इंजीनियर विद डेल, आई वर्क हियर, बट बोथ ऑफ अस रन अ ब्लॉग टुगेदर. व्हाई? बिकॉज़ वी हैव अ लॉट ऑफ टाइम? नो, बिकॉज़ वी हैव रियलाइज्ड दैट ओवर सो मेनी इयर्स वी हैव सो मेनी स्टोरीज, एंड बिकॉज़ वी आर बॉर्न लाइक वी आर इन द सेम फैमिली, देयर आर सो मेनी एक्सपीरियंसेस दैट वी वांट टू शेयर. व्हाट इज द कीवर्ड? स्टोरी टेलिंग. मैं हमेशा बोलती हूँ ब्लॉगर सिर्फ एक फोटो डालना नहीं है. यू नो, एज दिस इज नॉट माई जोन, बट आई स्टिल टॉक. ब्लॉगर इज ऑल्सो स्टोरी टेलिंग. मैं जब रेडियो के लिए अपना कॉन्टेंट ढूंढने दिल्ली की सड़कों पर खुद उतरती हूँ, प्रोड्यूसर और नो प्रोड्यूसर, आई स्टिल डू इट बाई माई सेल्फ, तो वो कहानियों को मैं अपने ब्लॉग पे एक्सप्लेन करती हूँ. दैट्स वाई एवरीथिंग इज स्टोरी टेलिंग. इफ यू वॉन्ट बी एन एक्टर गाइज, यू वुड रियली वॉन्ट टू गो एंड find stories and research. If you want to be a photographer, everybody would be clicking the sky. Everybody did click the sky yesterday. Everybody clicked the clouds. But what made the difference? The difference was how you explained it. Kuch logon ne Faiz Ahmed Faiz ki shayari likhi. Kuch logon ne us photo ke saath gana lagaya, neela asma, Instagram reels. Kuch logon ne shayad kuch bhi nahi likhe, likha hashtag no filter. We all have a different way of looking at the same thing. That is you, and that is important. Don't copy anybody. Find your own ways. Find your own stories. Radio kya yaar, ab sab kar loge. And you know, I'll tell you something. Is waqt media aisa hai jahan par koi hard and fast rule nahi hai. Mujhe TV karna hai. Aaj TV wale radio mein hai. Cricket wale TV show kar rahe hai. Doctors aake console sambhal ke hamare yahan show khud kar leti hai. Wo aati hai. She's a senior gynecologist. She comes, wo apna 1 ghante ka show khud record kar leti hai. Why are TV actors doing a radio show today? Big FM, there are a couple of other rival stations. Rival bolna acha nahi lagta, competition stations. Why do we have celebrities coming on radio stations? Why does an Anu Kapoor need to do a show? Nilesh Mishra jo itne popular ho gaye hain, jinke blog pe itne followers hain, jinke apne podcast hain, wo radio pe kyun show karenge? Kyun? Kyunki radio ki reach bahut dur tak hai. Kyunki रेडियो बहुत सरल मीडियम है, क्योंकि रेडियो बहुत पैशनेट मीडियम है. आई टॉक अबाउट पैशन लेटर, बट व्हेन आई टॉक अबाउट रेडियो, फ्रॉम आर ऑफ रिसर्च ए वुड बी एक्शन. एक्शन का मतलब क्या है? मैं रोज आके अगर यही बोलूंगी आपने ये गाना सुना और आगे अब ये सुनो, देर इज नो मूवमेंट. पीपल वॉन्ट मूवमेंट. एंड देर आई वुड लाइक टू ब्रिंग इन एन एक्टिविटी दैट वी डिड, विच इज अगेन आई एम वेरी प्राउड ऑफ, विच इज पैड यात्रा, जिसका आपने मेंशन किया. इमेजिन द चैलेंज. ओके, मुझे अगर मेंसुरेशन जैसे सब्जेक्ट पे बात करनी है, पहले मुझे मेरी टीम को भी कन्विंस करना पड़ा. वो बोलते थे थोड़ा बोरिंग नहीं है फिल्म के लिए. 3 साल पहले मैंने शुरू किया था, एंड मैं हर साल एक हफ्ता ये जरूर करती हूँ नवरात्रों पे. तो ये मेरा पंगा है जिसके लिए मुझे गालियां भी पड़ चुकी हैं, बट दैट्स हाउ आई लाइक टू डू. आई लाइक टू टॉक अबाउट पीरियड्स व्हेन इट्स नवरात्रास, बिकॉज देयर इज नो हार्म ना. सो इसलिए तो बिगेस्ट चैलेंज पहले टू टेल माई टीम कि गाइज बोरिंग नहीं है, मैं बोरिंग नहीं हूँ, मैं इस सब्जेक्ट को बोरिंग नहीं होने दूंगा. आई हैड टू कन्विंस माई टीम, दे वर कन्विंस्ड. आई ब्रॉट इन पीपल. मैंने पैड यात्रा में, आई एम श्योर यू गाइस नो इट, मेहर जो कि बंजारा डांस ग्रुप की हैं, अनुपमा चोपड़ा जो आपकी, अंजुम चोपड़ा जो आपकी क्रिकेटर हैं, शिबानी कश्यप जो आपकी सिंगर हैं, आई ब्रॉट इन दीज वुमेन शेयरिंग देयर पीरियड स्टोरीज. इमेजिन व्हेन एन इंडियन क्रिकेटर, अ कैप्टन ऑफ द इंडियन क्रिकेट टीम, वुमेन इंडियन क्रिकेट टीम टेल्स यू दैट आई स्टेन्ड माई पैंट्स एंड आई हैड अ चॉइस कि मैं यहाँ फील्ड पे खेलूं या छोड़ के अंदर जाऊं कपड़े चेंज करने के लिए. आई एम इन द मिडल ऑफ अ मैच, आई चोज टू प्ले विद द स्टेन ऑन. व्हेन मेहर बंजारा बेली डांस, वी ऑल लाइक टू डू इट, फिटनेस बहुत सारे लोग सीख रहे होंगे, इंस्टाग्राम इट लुक्स परफेक्ट, बट हैव यू एवर डन अ बैक चेक कि बेली डांस क्यों आया? बेली डांस का बेसिस ही रिप्रोडक्शन है. मुझे भी नहीं पता था, मुझे मेहर ने बताया. दिस इज रिसर्च. एंड व्हाट हैपेंस इज जब मैं ये स्टोरीज रेडियो पे सुनाती हूँ, अगेन स्टोरीज रेडियो पे सुनाती हूँ, सामने से इंटरेक्शन भी होता है. आई नेवर एवर डू अ शो जहाँ पे से मैं बोलती रहूँ. मुझे क्लास भी ऐसी पसंद है जहाँ लोग बोले. मुझे रेडियो पे भी, मैं हर घंटे में, इट्स 3 आवर शो, एवरी आवर आई डू एन इंटरेक्शन, आई टॉक टू पीपल. एंड व्हेन आई आस्क अबाउट पीरियड्स, आई हैव टू टेल यू, एंड दिस इज अ स्टार्क रिसर्च दैट आई हैड ऑन द शो. एवरी मैन हु कॉल्ड ऑन द शो सपोर्टेड देयर वाइफ और डॉटर, from a regular caller who's a cab driver to a father to an uncle who's a businessman and who's very well spoken and he works for the UN and who calls me often on the show. Un sabne bola ki hum apni wife ko bolte hai beti ko mat roko, jo bhi hai, very supportive.
But the women who called up, couple of women who called up, had a problem. Ki fast nahi karna. हैरानी की बात यह है कि दिल्ली जैसे शहर में जहां हम सोचते हैं ना लाइफ इज टू कूल, इट इजंट. मैं हैरान थी जब मुझे शोभा की आंटी ने फोन करके बोला पाप लग जाएगा अगर मैंने व्रत किया. मैंने कहा किसने बोला आपको पाप लग जाएगा. सो दिस इज एग्जैक्टली हाउ आई सिट ड्यूरिंग द शो समटाइम्स बिकॉज़ आई गेट स्ट्रेंज कॉल्स. सो व्हाट डू? यू गेट एंग्री? नो, यू टॉक टू देम. दिस इज इंटरेक्शन एंड रेडियो का आई जो है फॉर मी इज इंटरेक्शन. सो देयर इज एक्शन दैट आई डू बाय ब्रिंगिंग इन स्टोरीज, बाय ब्रिंगिंग इन पीपल, एंड देन आई इंटरेक्ट विद पीपल. ये इंटरेक्शन जो रेडियो पे उनको मिलता है सुबह गिनी के शो पे, माय मॉर्निंग होस्ट, सुबह जब वो शो करती है, व्हेन शी ब्रिंग्स इन द बेस्ट ऑफ लॉयर्स, व्हेन शी क्वेश्चंस द पॉलिटिशियंस, व्हेन शी टॉक्स टू अथॉरिटीज, वी ओपन द फोन लाइंस फॉर पीपल टू कम एंड टॉक. एफएम, प्राइवेट एफएम न्यूज कवर नहीं कर सकता. तो हमारे लिए चैलेंज क्या है कि हम उस पर अपना टेक कैसे दें. क्रिएटिविटी एंड चैलेंज बोथ. व्हेन निर्भया हैपेंड, एंड आई विल कोट दिस, जब निर्भया का वर्डिक्ट आया था, जो अक्यूज के लॉयर थे जिन्होंने बहुत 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 बकवास की थी, एंड आई हेट यूजिंग द वर्ड बट जेन्युइनली बकवास की थी फॉर निर्भया, कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स दिए गए थे, वी डिड रन अ मैसिव कैंपेन अगेंस्ट हिम एंड देयर वर अ लॉट ऑफ एक्शंस दैट वर टेकन. हम फोन लाइन्स खोल देते हैं ताकि लोग बात कर सके. दिस इजी एक्सेसिबिलिटी बिटवीन द अथॉरिटीज एंड द लिसनर्स थ्रू अस ऑन अ प्राइवेट एफएम इज अ चैलेंज. क्योंकि यूजली क्या होता है ना, हम बोलते हैं यार ये ना ऑल इंडिया रेडियो पे होता था. मैं जानती हूँ, बट सहवाग और सचिन का वो क्रिकेट का मोमेंट है ना, बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है, इंडिया पाकिस्तान मैच, आई एम श्योर एवरीबॉडी नोज. द फैक्ट इज ऑल इंडिया रेडियो हैज बीन द फाउंडेशन फॉर ऑल ऑफ अस. गोइंग बैक टू अ कॉलेज डेज, जब आपका हो चुका होगा, जब हमें ऑल इंडिया रेडियो हिस्ट्री पढ़ाई गई, जब रेडियो के चैप्टर्स की इनिशियल शुरुआत, टाइप्स ऑफ रेडियो, फॉर्मैट्स, प्रोग्राम फॉर्मैट्स होते थे ना, तो मैं बोलती थी ये क्यों पढ़ा रहे हैं. मैं भी बोलती थी, और फिर मैं स्कोर भी सबसे ज्यादा करती थी, बट मैं बोलती थी मैं रट्टा बहुत अच्छा था. मैं आज रियलाइज करती हूँ क्यों, क्योंकि हर जो चीज हम आज करते हैं ना एफएम में, वो वही फॉर्मेट से आते हैं. पर कितना कि वहां पे वो एक घंटे का होता था, अब यहाँ पे 10 मिनट है. हमें आइडिया सोचना भी वहीं से आया है. सो व्हाट आई मीन टू से इज योर फाउंडेशन इज वेरी स्ट्रांग व्हेन यू स्टडी वेल. आज आप रट्टे मार के टॉप लाओगे, बट आप 2-3 साल के बाद यू लुक बैक एंड यू रियलाइज आई वॉज राइट व्हेन आई सेड दिस. एंड आई विल नॉट इवन जज, क्योंकि मुझे पता है स्ट्रगल करते हैं हम, जिस जगह पे हम अभी होते हैं हम स्ट्रगल करते हैं. लाइक आई हेटेड माई प्रीवियस कंपनी, I hated for the way I left that company. But today when I am here, it always happens. Yeah, mere dost bade acche the. Today when we catch up with our old colleagues, we're like, yaar, wo bhi kya din thi. Suddenly, you know, the old will always become the gold. And remember, aapki aaj ki massive stories ki connotations na purani aayengi, pehle se aayengi. Radio ke deep pe aate hain, which to me is dedication. Aur mujhe lagta hai main bahut explain kar chuki hu. Jahan pe aap dedicated nahi hoge, wo cheez kabhi hogi nahi. So D, dedication is self-explanatory. And O is your oh my god moments. Maine apne TEDx mein bola tha. If you do not get those oh my god moments in your career, in your job, in your profession, in your liking, in whatever you do, there's something missing. Then something needs to change. Mere na yahan ek tattoo hai, mic ka. Aur main hamesha bolti hu tattoos, mere parents se bahut argument hoti hai. Main bolti hu tattoo main sirf tab karwati hu jab mujhe lagta hai kahani hogi. So when I quit radio, when I quit my previous company, I took an year break. और देन आई ज्वाइन दिस कंपनी आफ्टर अ ब्रेक ऑफ एन ईयर. आई रियलाइज मैं बहुत सारी चीजें कर सकती हूँ, पर मैं ये करना चाहती हूँ. आई रियलाइज दैट आई हैड द पावर टू से नो देन टू कपल ऑफ ऑफर्स दैट केम बिकॉज आई लव दिस मीडियम. आई लव दिस मीडियम बिकॉज ये मुझे ओ माई गॉड मोमेंट्स देता है. आई वेटेड फॉर रेडियो टू कम बैक एंड रेडियो से रिहैप. इट्स बीन 7 years इन ऑगस्ट. मैं 7 साल से तो यही हूँ. बट ओ माई गॉड मोमेंट्स क्या होते हैं, लाइक लास्ट ईयर 26 जनवरी वी थॉट क्या करें, हम रेडियो पे क्या कर सकते हैं. पहली चीज बोलेंगे तो हम सोचेंगे चलो दो लोगों की आवाज में, एक भारी भारी आवाज में हम इतिहास पढ़ते हैं, वॉरशिप्स की कहानियां सुनाते हैं, टिपिकल थिंग्स ना. बट नो, द चैलेंज इज हाउ टू बी डिफरेंट. 3 jocks, 3 of us went to 3 different borders कवरिंग 3 different forces. Why is it difficult for us? क्योंकि रेडियो पे कभी हुआ नहीं था ऐसा. क्यों? क्योंकि लोगों को टीवी पे जल्दी विश्वास हो जाता है, क्योंकि न्यूज चैनल्स पे दिख जाता है. रेडियो के लिए मुझे हर जगह, एंड आई वाज द फ्रंट रनर इन दिस बिकॉज आई एम रिसेंटली कनेक्टेड विद अ लॉट ऑफ अथॉरिटीज, आई हैड टू गो एंड एक्सप्लेन दिस टू एवरीबॉडी कि हम रेडियो पे ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, प्लीज गिव अस अ चांस. एंड ट्रस्ट मी व्हेन आई से दिस, इट ट्रेंडेड ऑन ट्विटर, हैशटैग जलथलवायु. आई वेंट टू लोंगेवाला विद यूवी हु इज माई कलीग. गिनी वेंट टू विशाखापट्टनम टू बी ऑन द वॉरशिप विद द नेवी. And Adi Manav went to Jaisalmer to the Air Force Base.
We spoke to the personnel there, the soldiers there, the officers there. We went inside the bunkers. We were not shooting. We did not take permission to shoot it for digital. We wanted to keep it purely radio. और आपको पता है सबसे खास चीज क्या है? जब आप टीवी ऑन, जब आप कैमरा ऑन करते हो ना किसी के फेस पे, वो कॉन्शियस हो जाता है. जैसे अगर आप अभी, मैं अभी आपके कैमरा ऑन करवा के बात करना शुरू करूंगी, एक हेसिटेंस आती है. द मोमेंट देयर इज नो कैमरा ना, एंड देयर इज दिस टिनी माइक दैट आई प्लेस समवेयर एंड आई स्टार्ट टॉकिंग टू यू लाइक दिस, कि बताओ क्या हुआ, फिर कैसे हुआ और क्या हुआ, देयर इज सर्टेन इमोशन कनेक्ट दैट हैपेंस एंड दैट इज रेडियो. दैट विल नॉट हैपन एनीवेयर एल्स. इस पैंडेमिक के टाइम पे देयर इज वन सेशन दैट आई विल स्पेशली मेंशन हियर, व्हिच इज माय गोल्डन मोमेंट ऑफ माय करियर, व्हिच हैज नथिंग टू डू विद रेडियो. One of the universities asked me to address some students because webinars were in, and we all made fun of webinars because we were all attending so many. And because I talked to a lot of students, I was taking the sessions here, and I was also attending honestly super boring webinars jo office wale bhi arrange karate hain. Usme main soti hu camera band karke. I will not even lie, main camera band karti hu, main genuinely head down karke soti hu. Mujhe boring lagta hai. And not that it is hidden, my bosses also know because I usually sleep in the meetings also, or I eat in the meetings. So I am like a brat in that case. And no matter how you are, you can't cheat your profession. मैं हमेशा बोलती हूँ मैं कैसी भी रहूँगी, मैं ऐसी रहूँगी, मैं ऐसी हूँ. But radio is my life. I like thinking. मेरा दिमाग में हमेशा ही चल रहा था क्या नया करूँ. So going back to the story, okay? This was pandemic first month. Fourth week, when one of the universities wanted me to address, I went to that university for a Women's Day program. So they told me, "Ki ma'am, women's cell hai university ka. There are 3-4 colleges, and I'm telling you, these students are like 22, 23, about to be dentists, about to clear their MBAs. So ye wo bracket of students hai." I said, "Main kya baat karu inse? What do I talk to dentists about now? That's not my domain." And they like, "Just come and meet them. They just need a break because." पढ़ के एक सैचुरेशन हिट हो गया. एंड ऑनेस्टली ये वो टाइम था जब मुझे भी घर से काम करते करते एक बर्नआउट हिट हुआ था. यू नो कपल ऑफ मंथ्स अगो मे बी वी नेवर इवन यूज्ड टू शेयर आवर वीकनेस एंड आवर वल्नरेबिलिटीज कि हम लोग किस चीज से लो फील करते हैं. दिस पैंडेमिक शोड अस दैट मेंटल हेल्थ इश्यूज आर फॉर रियल. आई स्पोक टू दी स्टूडेंट, आई टोल्ड देम वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट रेडियो बट वी विल टॉक अबाउट समथिंग व्हिच रेडियो इज ऑल अबाउट. वी विल टॉक अबाउट पावर ऑफ टॉकिंग, समथिंग दैट आई हैव टोटली बिलीव्ड इन. And power of talking also means power of being quiet. There are days when I say I don't want to talk. मैं चुप होती हूँ शो करने के बाद आधा पौना घंटा, because that is how I recover. I don't listen to music because I've already played music. अब मेरी functioning अलग हो गई है. मैंने ये session 40 minutes लेना था students के साथ. I started talking about pandemic. I understood the students have some issues that they are pretty not comfortable talking to their teachers about, जिनके साथ सुबह से शाम lectures होते हैं. जो कि आसान होता अगर हम क्लासरूम में होते. नाउ योर पेरेंट्स आर इन द रूम, योर ब्रदर इज सिटिंग राइट देयर डूइंग हिज वर्क, योर टीचर्स आर हियर, यू नॉट एबल टू एक्सप्रेस द फ्रस्ट्रेशन ऑफ नॉट बीइंग एबल टू मीट योर ओन पीपल हार्ट टू हार्ट, सोल टू सोल इज नॉट हैपनिंग. एंड दैट्स फॉर रियल, दैट इज हैपनिंग, बट इट्स हैपनिंग विद अस ऑल्सो. मैंने ये जब सेशन लिया था, उस सेशन में पहले 15 मिनट मैंने नॉर्मल बात करी, रेडियो पे क्या चीज बदल रही है बताया. कितना जरूरी है इस वक्त मुझे हर रोज शो पे एक नया एक्सपर्ट लाना. क्यों? क्योंकि मुझे नहीं पता किसकी लाइफ चेंज हो जाती है. आई गेट थेरेपिस्ट, आई गेट एस्ट्रोलॉजर्स बिकॉज आई नो देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु डोंट बिलीव इन मी. आई नो अ लॉट ऑफ पीपल हु डोंट बिलीव इन अ साइकोलॉजिस्ट बट दे विल बिलीव इन एन एस्ट्रोलॉजर. तो अगर एक एस्ट्रोलॉजर बोल देना बस तेरे तारे बदलने वाले हैं, हम मान लेंगे. बट अगर आप वो मान के भी ठीक फील करोगे, दैट्स माई ड्यूटी. आई वॉन्ट यू गाइस टू फील ऑल राइट, क्योंकि मैं भी मानती हूँ एस्ट्रोलॉजी में बहुत ज्यादा. तो But after, when I told these guys about my own struggles, I said, listen, I do a show. I do a show every day. And every 5 minutes, my office call comes. It's not linked. What's the next song? I'm doing a live show from home. There was a day when I attended 63 calls. And then we had a Zoom meeting, a team meeting at 5:30 in the evening. It's the first time in my entire life where I actually cried and I said, I don't know what's happening with me. I can't handle this Zoom call. I'm so sorry. And my team lead is like, you take a break. I had a migraine which I never had in my life. So main 2 din soi. Why I'm sharing with you guys this is main wo bhi bataungi main aapko kyu bata rahi hu ye. Maine ye pura experience un students ke sath share kiya aur maine apni therapist who usually comes on the show main usko 15 minute ke liye. I realized everybody had something to share.
there were questions and there were feedbacks that started popping up. Issues of being home, issues with girlfriends and boyfriends, which I think as much as we avoid talking about is real. Issues of fat shaming and body shaming thoda zyada ho gaya hai kyunki ab hamara social media presence thoda zyada badh gaya hai. Suddenly you see a friend who just started the blog in pandemic because she's so fit, she suddenly got 1,000 followers in like 3 weeks, and you have been putting so much of good content and nobody's following you. Listen, keep putting good content. Content jis din click kar gaya, us din nobody cares about how you look here. But these issues I addressed, I was shocked. Kya kaam kiya? Radio pe yehi kaam karta hai. I come on my show, I talk about myself. Main kabhi show pe awaaz nahi badalti. Hey, hello. Nahi. Aise hi aage baat karti hu. Aur bahut proud ke saath bolti hu ki there have been listeners who've been with me for like 10 years. They've been listeners, mujhe strangely wished me saying, ma'am, 19th ko aapke 7 years honge city mein. I get goosebumps. How can people remember that? Meri mummy papa ko nahi pata, HR ko nahi pata, boss ko, mujhe nahi yaad 19 August ko honge. I went out and I checked, yes, it is 19th August. I went on air on 19th August for the first time. This magic only happens, you know when? When you connect heart to heart. You cannot fake and connect heart to heart. Maine radio pe na, FM ki reach to bahut kam hai, sirf Delhi, Delhi, NCR hai. Maine jab internship ki thi All India Radio mein, kai saal pehle, to bada unreal laga tha. Jo chittiyan aati hai na, wahan ke presenters ke liye, I'm sure Saxena sir would share that he has a very long experience in All India Radio. I was shocked. Aise cartons hote hai na, कार्टन्स आते हैं भर भर के चिट्ठियों के. आई वॉज रीडिंग, अटारी के पास एक टावर है जहां से उर्दू ऑल इंडिया रेडियो का उर्दू प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट होता है, और वो ना पाकिस्तान भी जाता है. अब कोविड के चक्कर में वो प्रोग्राम रुक गया क्योंकि इम्प्लॉयज कम थे. दोनों तरफ से फीडबैक आया है कि वो निराश है. लाहौर से भी आ रहा है और यहाँ अटारी से और पंजाब से भी आ रहा है. इट्स नॉट अबाउट हाउ यू फील फॉर ईच अदर. द फैक्ट इज द पावर ऑफ वॉइस, the power of what you say is so important. You know, today, I don't know if you guys listen to radio or not, and maybe sitting at home, it's not easy. Even I have an iPhone. कोई भी नए phones में ना ये radio नहीं दे रहे. But apps हैं, गाड़ियों में हैं, और radio listenership घर पे बढ़ गई है pandemic पे, जो मैं खुद हैरान. मुझे एक lady का phone आता है लाजपत नगर से, जिसने photo खींच के भेजी, radio डब्बू के बीच में रखा हुआ है ऐसे. पति कहते बोलते रहते मैं radio बढ़ा देती. Unreal लगती है ना ये सारी बातें, क्योंकि हमारे घरों में नहीं होती ऐसी. पर है. सो वेन यू आर ऑन अ न्यूज चैनल, इट्स नॉट योर पेरेंट्स वॉचिंग इट, राइट? इट्स द वर्ल्ड हू इज वॉचिंग इट. यू विल नेवर मेक अ प्रोग्राम फॉर योरसेल्फ और योर फ्रेंड्स और योर पेरेंट्स, यू मेक इट फॉर पीपल. रेडियो का चैलेंज ये है, आप मेरी बात समझो. आपके घर में जो डोमेस्टिक हेल्प है वो मेरी बात समझे. आपके दादा दादी अगर सुन रहे हैं वो ये ना कहे क्या बोल के चली गई. आई मेक श्योर कि मेरे शो पे बीप्स ना हो, कभी ना हो. इनफैक्ट जब मेरे शो का नाम माँ बहन का शो रखा गया था तो बोला ये क्या होता है माँ बहन का शो. तो मैं सबको यही बोलती हूँ, आपकी सोच पर निर्भर करता है. मेरी माँ बहन बहुत स्ट्रांग है मेरी लाइफ में. सो मेरे लिए माँ बहन इज जस्ट वन थिंग. इट्स ऑल अबाउट इंटरप्रिटेशन एंड आई वर्क ऑन दैट नेम एंड आई थिंक इट वर्क्स. सो अगर कुछ क्वेश्चंस हैं डू पॉप इन. पैंडेमिक में ऑफ कोर्स व्हाट चेंज इन पैंडेमिक इज समथिंग दैट आई रियली वांट टू शेयर. रेडियो की लिसनरशिप बढ़ने का रीजन ये था कि वर्क फ्रॉम होम में आप टीवी नहीं चला सकते थ्रू आउट. आप कितना नेटफ्लिक्स देख लोगे, 3-4 घंटे के बाद ब्रेक लोगे. रेडियो इज अ फ्रेंड हु इज देयर. मुझे ना कई बार मैं घर पे अकेली होती हूँ तो ये मेरी आदत है, मुझे डर लगता है. वो टिपिकल वो बचपन में नहीं होता, पानी की टप टप की बूंद आती है, फील सडनली वियर्ड. तो आई हैव दिस हैबिट ऑफ प्लेइंग सम म्यूजिक, थोड़ा साउंड, ताकि मुझे लगे साथ में कुछ है. व्हेन आई वाज स्टडिंग, व्हेन आई वाज इन कॉलेज, रेडियो ऐसे ही चलता था. मुझे डर नहीं लगता था कि पीछे कुछ चल रहा है म्यूजिक. आज रेडियो पीछे चलने वाला पैसिव मीडियम नहीं है, आज रेडियो एक्टिव मीडियम है. मॉर्निंग में आइदर यू विल चेक योर जीपीएस फॉर ट्रैफिक और यू जस्ट टर्न ऑन अ रेडियो स्टेशन, क्योंकि वहां ट्रैफिक अपडेट आ रहा होगा. और सारे रेडियो शोज मॉर्निंग में 3-3, 4-4 बार ट्रैफिक अपडेट्स देते हैं. एंड यू नो हाउ डू वी मेक मनी? लोग आकर दिव्या को स्पॉन्सर नहीं करते. लोग आकर ट्रैफिक सेगमेंट के लिए पैसा देते. लोग आकर, अच्छा दिव्या का ये एक शी इज गेटिंग अ थेरेपिस्ट ऑन द शो, फोर्टिस विल कम एंड स्पॉन्सर द आवर. दैट मनी गिव्स अ सैलरी. So the challenge is, how do we think new that can be sold? What new do we think that people can be connected with? You know how people are connecting? मैं आजकल अपने शो पे कोई फिक्स पैटर्न नहीं रखती. मैंने 11 मई को लाइव शो करना शुरू किया था, स्टूडियो वापस गई थी 1.5 महीने बाद, और अब तक कोई फिक्स पैटर्न नहीं. आई एम जस्ट डूइंग अ शो बाय द डे, क्योंकि आजकल कुछ भी कभी भी गंदा हो जाता है यार, और कुछ भी कभी भी अच्छा हो जाता है. आई ब्रॉट अ थेरेपिस्ट
एंड आई स्टेड क्वाइट. बट आई रियलाइज कि लोग आके अपनी प्रॉब्लम्स तब शेयर करते हैं जब मैं बोलती हूँ. तो ये सारी चीजों का ना एक एक बॉटम लाइन है, वो ये दैट यू नीड टू बी अ वेरी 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 इमोशनली कनेक्टेड पर्सन. और वो जबरदस्ती नहीं होगा. यू नो व्हेन आई इंटर्न्स जो मैं जिनको मैं एंड मोस्ट ऑफ द इंटर्न्स गेट ट्रेन्ड बाय मी बाय द वे. सो इफ यू एवर गेट अ चांस टू बी हियर यू आर मोस्ट वेलकम बिकॉज़ आई एम अपेरेंटली द मोस्ट चिल्ड आउट एट वर्क. थोड़ा ये लेक्चर वाला सीन अलग होता है बट ऑफिस में थोड़ा अलग है सीन. बट द पॉइंट इज आई ऑलवेज टेल देम डोंट कम हियर टू बी अ रेडियो जॉक, कम हियर टू बी अ रेडियो प्रोफेशनल. बहुत कम है. आई हैड अ 21 ईयर ओल्ड बॉय यस्टरडे हु इज जॉइनिंग अस एज अ प्रोड्यूसर. तो ऐसा नहीं है कि कोई एज बैरियर है और कुछ है. बिकॉज दिस गाय कुड फाइट विद मी ऑन एनी टॉपिक. ही वॉज फाइटिंग विद मी अबाउट हाउ आई शुड बी डूइंग द शो. वी नीड दैट. एंड आई ऑलवेज से ब्रिंग इन न्यूअर एंड यंगर पीपल बिकॉज आइडियाज फ्रेश होते रहते हैं. एंड हाउ डू यू बी इमोशनली कनेक्टेड, एक ही तरह से कभी फेक मत होना. लाइक इफ यू कॉपी पीपल यू विल नेवर गो एनीवेयर. If you stay real, even if you have a bad voice, like लोग आके बोलते हैं मैम, and I hate mentioning this, but I would still say it. Somebody said कि मैम I started smoking because ना आवाज में थोड़ा बेस आएगा. मेरा तो मन था मैं थप्पड़ मार दूँ but वो allowed नहीं है. So I had to show him some really nasty effects of smoking. I said आवाज में बेस आता है, फिर एक point आता है जब आपकी आवाज की modulation बंद हो जाती है. So you'd see there would be a lot of men who smoke who have really heavy bass voice, but modulation नहीं है, they can't emote. So this whole misconception about smoking and getting good voice is bad. Radio is not good voice. Radio is a good thought process. Radio is somebody who can think a lot for people, for others. If there are any questions, I would really want people to interact. I really want to hear some questions. If you have some. Hello, ma'am. Or I can ask. So I would actually start by telling you that I did not know this before, but I am very happy after knowing that you are from IP College because so am I. Batch of 2014, I'm way too junior, but just very happy to know that you're an alumna and perfect for that. This has, of course, been a wonderful interaction, and the way you have been talking actually shows that yes, you know how difficult it is to be an RJ, because when you are talking, you don't have the space for doing okay. You know, every time you cannot repeat those things, and the spontaneity is so important, and it's important to have the clarity of thought most of all, because when you are talking, there is no space for repeating your sentences. There is no space for fumbling also. A little bit of fumbling is still acceptable, but not beyond a point. So ma'am, my question to you for our students that you can answer is how to develop this spontaneity. Apart from research that you have, of course, mentioned, there is this element of spontaneity that every RJ needs to have, every radio presenter needs to have. How do you think they can develop that? Well, ठीक है. सो देर आर सर्टेन थिंग्स विच आई थिंक कम्स विद एक्सपीरियंस. तो जब जो रेडियो मैंने पढ़ा था और जो रेडियो मैंने किया वो बहुत अलग है. अलग इसलिए है क्योंकि जस्ट लाइक एनी अदर मीडियम टुडे, लाइक टीवी, लाइक जर्नलिज्म, लाइक हिंदी रिपोर्टिंग, इंग्लिश रिपोर्टिंग विच इज जस्ट गोइंग डाउन द ड्रेन्स, रेडियो इज एवर चेंजिंग. वी आर ऑल्सो चेंजिंग एवरी डे. तो जब आप काम करना शुरू करते हैं, आई थिंक यू विल अग्री, when we are a student and when we are a teacher, life does change. So spontaneity ka bhi yahi hai. It's almost like aisa kaise hota hai ki humko kai bari jhooth bolna hota hai mummy papa ke aage, to hum thoda zyada sochte hain, par jaise hame pata hai abhi thappad pad sakta hai ya get out ho sakte hain, hamara jhooth bhi immediately nikal jata hai. It's the functioning of the brain, it's the situation, it keeps changing. And spontaneity of course is pretty much about your mind. Yaar aapka mind jitna sharply kaam karega, jitna zyada kaam karega. आप घर पे इट्स लाइक दिस. संडे को आई स्लीप टिल 2-3-4. मैं उठती हूँ ना, मैं इतनी स्लो होती हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा होता हो क्या रहा है. ऑन अ नॉर्मल मंडे आई गेट अप अर्ली, आई एम प्रीटी मच इन एक्शन, माय माइंड वर्क्स फास्टर. तो जैसे जैसे काम करेंगे स्पॉन्टेनिटी वैसी आएगी. एंड यू सेड रिसर्च नहीं बट लोगों से बात करना मुझे लगता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है टू पिकअप स्पॉन्टेनिटी, टू पिकअप विट. या मतलब हमारे ऑफिस में कई बार एक लड़ाई होती है कि should we have more funny shows. I always say you don't have to be funny, you just have to be fun. आपकी बातें fun होनी चाहिए. आपको हा ही ही मिमिक्री करना जरूरी है. Like there are a lot of times जब मैं किसी से practical paper हुए या we've spoken या मैं students को बोलती हूँ चलो कुछ present करो,
यू डोंट हैव टू डू मिमिक्री. हर चीज में फन घुसाना नहीं होता. यू कुड बी जस्ट फन बाई टॉकिंग. आपकी बातें भी नॉर्मली कूल हो सकती है. एंड दैट्स व्हाट इट इज ऑल अबाउट. जस्ट टॉक मोर. या प्रीटी मच. Hi. Thank you. I believe ma'am is next. Yes. Hi. Hi, Divya ma'am. Okay. Hi. It was a wonderful, you know, wonderful session you just delivered, and I was like hooked. It was so beautiful listening to your journey. In fact, I want to. This is something from a student also, and even I am curious about this. When did you know, you know, that you this is what you want to do? Or how did you transition into this career? Were you always, you know, since childhood, were you always a you know, natural conversationalist? Because I just want to know that. This is very nostalgic, but I have been a radio person all my life. Like, you know, a lot of people ask me, "Tu kya karegi iske baad?" Main kab pata nahi. But radio ka matlab audio. I started listening to radio because I used to solve my mathematics with radio on. I've always loved, you know, मैं वो typical वो थी जिसको friends के लिए show पे message दे रहे हैं. I used to like listening to my own voice on radio. Maybe now I look back and I'm like, मुझे सिर्फ अपना message, अपनी आवाज़ सुननी अच्छी लगती थी radio पे. And I have to tell you, my first job, मैं अपना जामिया का final project भी मैंने radio पे किया था. I had actually gone to one of the radio stations to interview a radio jock then who's been my guru, Simran. मैं हमेशा बोलती हूँ मैंने उनसे बहुत सीखा है. Strangely, उसके एक साल के बाद things happened in such a way that I passed out, that company changed, another radio came there, etc., etc., etc. But exactly a year later, I was in that studio doing a show. मैं हमेशा बोलती हूँ I've been God's favorite child in that case. Struggle अलग तरह से ज़्यादा होगी, but मुझे कभी ना शायद मेरे सपनों तक, or maybe I've been so clear about the fact that I love talking. I love talking to people. In fact, this is what I would want to tell the students also. If you love something, keep exploring. There is no age of stopping. कि बस पढ़ाई हो गई, बस अब कितना सीखूँगी. I have just enrolled myself for a psychology masterclass. I've been taking up these sessions only because I talk to a lot of students and I interact with a lot of students. In fact, this batch जिसके बारे में मैंने बात किया, I am in touch with them. So I really wanted कि मेरी खुद की qualification तो गलत वर्ड हुआ, but खुद की skill इतनी up हो जाए that I know कि मैं इनसे किस तरह से बात करूँ. So ये सारी चीजें it's just been there. And I've started working with the community radio. तो वो बिल्कुल दिल्ली, बॉम्बे, अहमदाबाद जैसे आई नहीं. I'm working with सेटअप इन मेवात इन हरियाणा. मेरी हिंदी अच्छी हो गई है वहां पे काम करते हुए. बट द फैक्ट इज इट इज अगेन रेडियो एंड इट्स एक्सपीरियंस व्हिच इज डिफरेंट. सो आई कीप डूइंग इट. थैंक यू मैम. आई हैव अनदर क्वेश्चन ऑफ कोर्स फ्रॉम वन ऑफ आवर स्टूडेंट्स आल्सो हैज द सिमिलर क्वेश्चन दैट व्हेन यू बिगिन अ करियर इन रेडियो ऑफ कोर्स यू आर नॉट स्ट्रेट अवे दिस हॉट शॉट आरजे ओवर देयर. सो व्हाट इज द जर्नी लाइक? हाउ डू यू बिगिन फ्रॉम एंड व्हाट आर द ऑप्शंस एज अ प्रोफेशनल फॉर पीपल हु वांट टू वर्क विद रेडियो? ओके, सो वी विल जस्ट क्लैरिफाई दिस थिंग. कभी भी कोई भी हॉट शॉट आरजे बन सकता है. इट्स अबाउट दैट चांस. सो पहले एक टाइम आया था जहाँ पे आई टेल यू द चैलेंज. ओके, एंड दैट इज व्हाई आई टेल यू प्लीज पुल अप योर सॉक्स. आई हेट दिस. ओके, थोड़ी अच्छी लैंग्वेज यूज करती हूँ. थोड़ी मेहनत कर लो, थोड़ी ज्यादा. क्योंकि पहले क्या था कि सिर्फ मास्कॉम के स्कूल्स थे जहां से बच्चे रेडियो में आते थे. फिर वो टाइम आया जब इंग्लिश ऑनर्स, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, हिस्ट्री ऑनर्स, सारे ऑनर्स, बीए प्रोग्रामिंग सब मीडिया में आ रहे हैं. एंड नाउ द थिंग इज मोस्ट ऑफ द मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैव देयर ओन स्कूल्स आल्सो रनिंग पैरेलली. तो वो ऑफकोर्स कई बार उनको प्रायोरिटी दे देते हैं. बट ये मैं आपको डरा रही हूँ ताकि आप थोड़ा डर जाओ और फिर शायद आप थोड़ा ज्यादा मेहनत कर लो. बट दैट्स ओके. द थिंग इज दैट देयर आर जॉक्स हु आर सिटिंग हियर फॉर इयर्स. मुझे 7 साल हो गए इस कंपनी में. बट देयर आर आल्सो बिगिनर्स हु कम एंड वो क्लिक कर जाते हैं. दे जस्ट गेट लाइक एन आवर स्लॉट और 3 आवर शो. कोई आया है जो जिसका स्पार्क इतना अमेजिंग है कि नहीं यार इसको शो दो 1 घंटा. सो देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल एज सच. स्ट्रगल है. When people ask me about struggle, let's just talk about profession. Monetarily, radio pays. Struggle, internship भी अच्छी तरह होगी और आपको 6 महीने, 4 महीने, 2 महीने, 3 महीने सब सिखाया जाएगा. I learned a lot because I went to Jaipur. I worked there in a radio station in the beginning of my career for 6 months for a very basic salary. For the first time, I stepped out of my house. The princess of Delhi went to Jaipur, and I learned how to cook, and I never cooked again. But yeah. तो 6 महीने में मैंने वहां पे सब सीख लिया. कॉपी राइटिंग, हाउ टू डू अ शो, हाउ टू प्लान अ शो, प्रिपेयर अ शो. सो व्हेन आई केम टू दिल्ली
I was sure कि कुछ तो मैं कर ही लूंगी रेडियो में, पर करना रेडियो है. So when you come to a radio station, be sure कि आपको कोई आरजे नहीं बना देगा सीधा, unless आप jobs में आए हो और कुछ करके आए हो. पर आपको सारी चीजें सिखाई जाएंगी यार, you will, और सिखाते नहीं है हम, सीधा काम देते हैं, so that you don't feel like मैं करके आ रहा हूँ यार. आप आओगे, आपको मैं कॉपी दे दूंगी, चलो लिखो. Yeah, listen, I am doing a very interesting exercise. I'm going to make the first ever radio program for the speech and hearing impaired. That's what I'm working on right now. And I'm actually looking for interns for the same, because मैं चाहती हूँ कोई ऐसा हो जो मेरी तरह weird सोच सके. और जो आ रहे हो वो मुझे कैसे, मैं क्या करूँ, सोचो कैसे करें. So the idea is somebody who thinks will find their way, will make their way in radio. But somebody who thinks. Thank you so much, ma'am. I believe we have run out of questions, and students have asked a few, but that this was all from our behalf. And truly, the session was wonderful. I have personally, I can tell you, and I'm sure I can speak on behalf of all my students, that we have never enjoyed a webinar kind of session as much as we have enjoyed yours. It was like listening to 12 से दो माँ बहन का शो. वाज वेरी मच नहीं नहीं मैं And, बहुत शरीफ हूँ. मैं आज आपके आपके सेशन के लिए मैंने आज बाल बनाए हैं, बिंदी लगाई है, नहीं तो मैं अभी ट्रैक्स में बैठी होती जैसे स्टूडियो में हूँ. बट यू नो आई जस्ट हैव टू से दिस दैट आई एम ऑलवेज हियर इफ एवर इट्स नीडेड बियॉन्ड द क्लासरूम्स आल्सो. देयर इज एन इमेंस ब्यूटी इन टॉकिंग. सो टॉक टू ईच अदर, टॉक टू योर टीचर्स, टॉक टू योर पेरेंट्स, एंड व्हेन यू रन आउट ऑफ पीपल यू कैन टॉक टू, यू हैव गॉट मी. I am definitely going to be in touch with you during this entire semester, because I'll keep needing tips from you to, you know, teach radio to my students. Yes, ma'am, that is what I was about to ask, that you need to give us tips, both of us. We are both going to teach radio and radio jogging and news reading. So, perfect. Yes. You need to keep us, you know, give us tips on how to make teaching radio also as interesting as, you know, talking on radio itself. And as interesting as your session today. You guys owe me a coffee and I'll give you all the secrets. Done. 10 for you. No problem. Thank you so much, ma'am, for being with us today. It was absolutely a delight. You are a delight for being over here. And thank you all the students for being here and listening to the session. For today, we are coming to an end of our sessions, and I hope that today's session actually makes you look at radio differently. And you, as ma'am said, that radio is a friend. So let's just look at it as a friend. And with this, now we come to the end of today. We will meet again tomorrow with two more sessions on digital media marketing and on event management. So thank you, everybody. And thank you once again, Divya ma'am, for being here. Thank you so much. Thank you, Dunam ma'am, for coordinating with me. And the team of the media school. Thank you, everyone. At Delhi Metropolitan Education, DME, we have an excellent infrastructure. We have a studio for production, which is known as Studio 62. It was inaugurated by Tigmanshu Dhulia, who is a noted filmmaker. And within the studio, we have so many facilities. We have a chroma setup, we have a news setup, we have a chat room setup. And since floor is splendid, we can shoot any kind of program. We also have a separate radio studio. And we have also organized Mega Film Festival SIFI and International Conference ICANN, and received lots of films and received lots of paper in that conference. For a college, the software is very important. In my college, the software comprises of three things. First is the teaching, second is the research, and third is the mentoring. With the help of these three softwares, we train a student in such a manner that placement is just a byproduct. One of the essential features of Law School at DME is its well-equipped moot court. Since its inception, DME has organized several moot court competitions and workshops just to enhance the mooting skills, which have been conducted under the distinguished guidance of various luminaries from bench, bar, and academics. Judicial Training Academy is the most shining feature of Delhi Metropolitan Education, Noida.
We have a huge library to help out our students with more than 15,000 books, including Helsbury's Laws of England. DME has a very robust library infrastructure that not only caters to the curriculum needs of the students and the teachers, but also provides a great academic ambience. The library is equipped with latest books, journals, and other e-resources. At DME, we not only believe in academic excellence, but we also provide platform to students to showcase their talent through big open amphitheater, beautiful auditorium, multi-purpose seminar hall, equipped with world-class facilities. Recently, we have conducted Cultural Fest Aloha in January 2020 and Anugunj, that is the Universal IP Fest, in February 2020.